रेगिस्तान में एक छोटा सा लड़का सफर कर रहा था। चारों ओर रेत ही रेत थी, धूप बहुत तेज थी। चलते चलते उसे एक प्यासा पक्षी जमीन पर गिरा हुआ मिला। लड़के के पास बस थोड़ा सा पानी बचा था। उसने बिना सोचे वही पानी पक्षी को पिला दिया। कुछ देर बाद पक्षी उड़ गया। लड़का मुस्कुरा दिया। तभी उसे सामने एक कुआं दिख गया। आज उसकी दया ही उसकी सबसे बड़ी ताकत बन गई।